बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, खुशामदीद, वेलकम आपका हमारे यूट्यूब चैनल अरब इन्फो में। दोस्तों और प्यारे भाइयों, इतने पैसे तो हम ओमान में कमा ही नहीं सकते जितने हम सऊदी अरबिया के अंदर कमा सकते हैं। और जितने हमारे नखरे होते हैं सऊदी अरबिया के अंदर, ओमान के अंदर इतने नखरे नहीं हो सकते। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है सऊदी अरबिया के अंदर, और कितनी दिहाड़ी मिलती है, ये मेरे पीछे आप काम देख रहे हैं स्टील फिक्सर का। ओमान में क्या दिहाड़ी मिलती है और सऊदी अरबिया के अंदर क्या दिहाड़ी मिलती है, और दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। और फैसला बाद में आपने करना है वीडियो देखकर कि आपने ओमान जाना है या सऊदी अरबिया के अंदर काम करने के लिए जाना है। सबसे पहले आपको ये बताते चलूँ, यहाँ पर खाना आपको 2 टाइम का ठेकेदार देता है। 2 टाइम का खाना जो आपकी मर्ज़ी होती है वो आप मंगवाते हैं, फाह मंगवाते हैं, या आप शवाया खाते हैं, या आप जो मर्ज़ी सालन रोटी चावल जो भी आप खाना चाहते हैं, बिरयानी खाना चाहते हैं, आपके लिए ठेकेदार लेकर आएगा। दोपहर खाने की बात कर रहा हूँ। सुबह आपको भाईजान यहाँ पर आदत होती है, फूल होता है या अंडा या शक्शूका जिसको बोलते हैं, जो भी मतलब आपने खाना होता है ठेकेदार आपको ला कर देते हैं। और जनाब मतलब शाम का खाना तो यहाँ पर अपना होता है सऊदी अरबिया के अंदर, और रूम भी अपना ही होता है। और उसके बाद दिहाड़ी स्टील फिक्सर के काम में यहाँ पर क्या मिलती है सऊदी अरबिया के अंदर, और ओमान में क्या मिलती है दिहाड़ी, यहाँ पर आकर आपको बहुत सारा धचका लगेगा कि यार ओमान में तो इतने पैसे कमा ही नहीं बंदा सकता। ओमान में क्या होता है, सुबह की रोटी बंदा खा लेता है और दोपहर की साथ लेकर जाता है। और कई भाई तो ऐसे कहते हैं हमने ख़राब सालन भी दोपहर को खाया, जितनी गर्मी होती है ओमान में, यानी तो कहते हैं कि वहाँ पर भाई खाना पड़ता है, मजबूरी होती है। तो इसलिए वो हमारी मजबूरी है कि हम दोपहर को ख़राब खाना भी कई बार खा चुके हैं, ऐसा पाकिस्तानी भाइयों का कहना है। तो उसके बाद जनाब मोहतरम ओमान में आपको 9 रियाल 10 रियाल, ओमानी रियाल की बात कर रहा हूँ, इतनी दिहाड़ी मिलेगी स्टील फिक्सर काम में, या 8 रियाल, और ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 रियाल मिल जाएगी, यानी सऊदी अरबिया के 100 रियाल दिहाड़ी। लेकिन 100 रियाल सऊदी अरबिया की अगर बात करूँगा, 10 रियाल मनी वो भाईजान 10 बजे बंदा कमा लेता है, 10 बजे बंदा कमा लेता है सऊदी अरबिया के अंदर। वहाँ पर आपने 10 घंटे काम करना है ओमान के अंदर, तो आप 100 रियाल कमाएँगे, यानी ओमानी रियाल 10 रियाल कमाएँगे। और सऊदी अरबिया के अंदर वही आप 10 रियाल ओमानी 100 रियाल सऊदी अरबिया के 10 बजे कमा सकते हैं। यहाँ पर डे 200 रियाल स्टील फिक्सर के बंदा कमा सकता है। शटरिंग का कारीगर है तब भी 200 रियाल, अगर स्टील फिक्सर का काम करता है तब भी, अगर ट्रायल प्लस्तर तबूक का काम करने वाला है तब भी आप जनाब 200 रियाल 180 रियाल पर डे कमा सकते हैं। क्या आप ओमानी 20 रियाल पर डे कमाते हैं? वहाँ पर नहीं कमाते, मैं जानता हूँ इतने नहीं कमाते। वहाँ तो एक बंदे के साथ 20 रियाल ओमानी की बात की जाए ना, उसकी तो आँखें बाहर आ जाएंगे, हैं इतने पैसे? हाँ बिल्कुल भाई, सऊदी अरबिया के अंदर बंदा कमा सकता है, लेकिन ओमान के अंदर ये मुमकिन नहीं है। ओमान के अंदर फ़ायदा किस बंदे को है, जब वो ठेकेदार है। कोई भी ठेकेदार है ओमान के अंदर वो पैसे बहुत ज़्यादा कमाता है, लेकिन जो लेबर है वहाँ पर खसारे में है। लेकिन सऊदी अरबिया के अंदर चाहे कोई लेबर है चाहे कोई ठेकेदार है, दोनों ही फ़ायदे में हैं, दोनों ही फ़ायदे में हैं। 200 रियाल की बात की जाए, 200 रियाल कम नहीं होता, पाकिस्तानी तकरीबन 15,000 रुपये की दिहाड़ी बनती है। तो यहाँ पर चलो खैर मानते हैं कि 10 बजे ड्यूटी 10 घंटे ड्यूटी करनी पड़ती है, सुबह 4:30 बजे लेकर जाते हैं, और तकरीबन 3:30 कई ठेकेदार हैं उनकी मर्ज़ी है यार, लेकिन कई तो 4 बजे छुट्टी करते हैं। लेकिन बहुत अच्छे ठेकेदार भी हैं यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर भाईजान 2 टाइम का खाना आपको ठेकेदार देते हैं। अगर कोई मिसाल के तौर पर मैं इस वक्त रियाद में मौजूद हूँ तो, या जद्दा में मौजूद हूँ, दमाम में मौजूद हूँ, तो अगर मैं जाना होता है दूसरे किसी दूर शहर में, तो मेरा 3 टाइम का खाना जो है वो ठेकेदार ही पे करेगा। साबुन तक, तेल तक, कोई भी चीज़ मुझे इस्तेमाल के लिए चाहिए होगी, मोबाइल नेट वगैरह, तो वो तो मेरा खुद का होगा। अगर रूम में वहाँ पर वाईफाई होगी तो वो मुझे फ्री मिलेगी, नहीं तो अदरवाइज़ भाईजान खाने पीने का 3 टाइम का खाना ठेकेदार ही प्रोवाइड करेगा। उसके गद्दे होंगे, नहीं तो हम अपना गद्दा और कंबल लेकर जा सकते हैं, ये सूरत हाल होती है। लेकिन जो साइड पर ओमान में जाते हैं ना, उनका जो खर्चा है वो 3 टाइम का ठेकेदार ही उठाते हैं, क्या ऐसा नहीं है? तो खैर जिस तरह भाई कहते हैं, हमारा तो काम है आपके साथ ज़रूर शेयर करना, लेकिन बाकी फ़ैसला आपने करना है कि आपको किस कंट्री में जाना चाहिए। लेकिन मेरा ये ख्याल है, मेरा ये ओपिनियन है, मेरी जो सोच है, क्योंकि काफ़ी अरसा से मौजूद हैं, तो जितने हम फ़ायदे लेते हैं, जितनी हम अकड़ दिखाते हैं, जितने नखरे दिखाते हैं ना ठेकेदारों को, यकीन जाने ओमान में है इतने हमारे कोई नखरे नहीं देखने वाला, कोई अकड़ नहीं देखेगा। वो बोलेगा जाओ
अरे हट जाओ जाके। हम तो जिस तरह यहाँ पर मसरी लोगों के साथ काम करते हैं, उनको पसंद करते हैं, उनके साथ काम करने की कोशिश करते हैं। तो पाकिस्तानी वहाँ पर तो ज़्यादा है, मलवारी हैं जैसे, वो काम करते हैं। तो भाईजान कई लोगों को तो पैसे काफ़ी मारे जाते हैं और कहते हैं इतनी जल्दी तो पैसे वहाँ पर मिलते भी नहीं हैं। लेकिन यहाँ पर तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरत हाल नहीं है। यहाँ पर जो मेहनत करते हैं पैसे मिल भी जाते हैं। अगर यहाँ जो काम किया है ना, मैं आपको हकीकत और सच बताते चलूँ, अगर मैं चाहूँ ना कि आज मुझे पैसे लेने हैं तो मुझे मिल जाएंगे। ओमान में आप झूठ से झूठ, बदतरीन झूठ से झूठ भी बोल कर देखोगे ना, तो आपको इतनी जल्दी पैसे नहीं मिलने वाले। लेकिन यहाँ पर मैं अगर झूठ बोल कर बोलूँ ना, मैं इस ठेकेदार को से आज पैसे ले सकता हूँ, लेकिन नहीं ऐसा करने वाला, सिर्फ ख़र्चा ज़रूर लूँगा। ये मैं आपको पहले बताता चलूँ। खैर, अभी हमारा ड्यूटी का टाइम शुरू हो चुका है, तो एक अगले व्लॉग में हाज़िर होते हैं। बाकी आप किस कंट्री में जाना चाहते हैं, किस कंट्री से आपका तल्लक है, एक अगली वीडियो में मुलाकात करते हैं। ज़रूर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।